दिखाए गए इस वीडियो में जो पक्षी है, देखिए इनके पास कोई डिग्रियां नहीं होती है, फिर भी दुनिया के बेस्ट इंजीनियर माने जाते हैं। देखिए इसके घोंसले की बनावट कितना अजीब है, जिससे इनको दुश्मनों से बचने में मदद मिलती है, जिससे सांप या कोई अन्य जंतु इनके घोंसले में घुस के इनके बच्चों को कोई नुकसान नहीं पहुंचा पाता है। इतना बेस्ट इंजीनियरिंग है इस पक्षी के, देखिए।